नमस्कार। आगामी लोकसभा चुनाव पर आधारित हमारा विशेष कार्यक्रम आम चुनाव 2024 राजनीति में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं लाल चंद्र सिंह। राजनीति यानी कि राज्यों की चुनावी राजनीति यानी कि अलग अलग राज्यों में क्या है, इस बार के आम चुनाव का समीकरण, इस विशेष कार्यक्रम में हम बात करेंगे हर रोज किसी एक राज्य में चुनावी हलचल और स्थिति की। तो आज के अंक में बारी है गुजरात की। एक ऐसा राज्य जो बीजेपी का मजबूत गढ़ है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का गृह राज्य तो है ही, लेकिन इस समय सबसे पहले हम आपको लिए चलते हैं। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी पोषण उत्सव को संबोधित कर रही हैं। There was no budgetary allowance for safe drinking water and sanitation within our Anganwadi systems. Now we all know who have been part of governance that till such time a thing is not budgeted, it rarely gets done. For the first time in our history of our country, there was a call to action to ensure every Anganwadi is digitally enabled so that transference of data, service delivery to the last mile can be tracked. Nobody ever imagined that the Anganwadi Didi who would take one register from one house to another would be digitally equipped enough to then not only put in data into the device, but also compute that data and then informing herself better to engage with a beneficiary to a productive end. For instance, handheld devices now are available to 1.2 million Anganwadis across the country. Every month, Anganwadi Didis measure 75 million children under the age of 6 as per WHO standards across the country. Aur jitni Anganwadi behne aaj yahan upasthit hain, unko vishesh kehna chahti hoon. Mr. Gates, all of them are aware of the portion tracker, but nobody amongst them is aware who helped us get it done. मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब कोविड आया तब हमने बिल गेट्स फाउंडेशन से संपर्क किया कि भले ही आंगनवाड़ी बंद है लेकिन हमारा काम बंद नहीं हुआ है, इसलिए जो हैंड हेल्ड डिवाइस हमारी बहनों के पास है उसमें हम एक ऐसा टेक्नोलॉजिकल प्लेटफॉर्म देना चाहते हैं जिसमें आप हर हमारे बच्चे को और जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको, आपके बेनिफिशरीज को उस पर ट्रैक कर सकें। Mr. Gates, today not only do we celebrate the fact that 100 million beneficiaries are receiving their monthly support through the portion tracker, but what the tracker has also managed to do is inform us better about the nutritional status of children and lactating mothers in our country. Point in case, the National Family Health Survey has a sample size of 600,000 families, on the basis of which we in the country are informed about the status of children with regards to SAM and MAM. However, once portion tracker became operationalized in India, we found out that when we measured 75 million children as per WHO standards, the numbers for SAM and MAM came down by 12%, which is a huge gain for the nutrition ecosystem in India. Now that today we have pronounced not only the Cartoon Coalition, but also we have dedicated to the country Poshan Utsav, an amalgamation of cultural practices with regards to nutrition around the country. Mr. Gates, my particular thanks for this initiative because it is done by a purely Indian research institution. On issues of gender and nutrition, we have time and again in India seen most of the discourse is informed by foreign academia, by foreign intelligentsia. That your foundation in India supported Indian intellectual capacities is what we also celebrate today through Poshan Utsav. Not only in nutrition, but also on issues of gender, when it comes to research in gender budgeting, when it comes to research with regards to climate change and the impact on women and children, the Gates Foundation has partnered productively with the Ministry of Women and Child Development to ensure that not only does the foundation reach out and encourage advocacy and communication on nutrition, but also support institutions that are home-born, bred, and can meet global standards. Ek maze ki baat aur, यहाँ पर मंच पर मुझे और बिल गेट्स जी को
किताब दी गई ताकि हम इसका विमोचन कर सके, बट नोइंग मिस्टर गेट ही थिंक्स अहेड ऑफ टाइम, तो सुबह जब ये प्रधानमंत्री जी से मिले थे पहली कॉपी मंच को नहीं देश के प्रधानमंत्री को समर्पित की गई, इसलिए दे से मिस्टर गेट्स दुनिया गोल है, द वर्ल्ड इज राउंड, और हम कहते हैं दुनिया गोल है क्योंकि जहां से मिले थे वहीं एक दिन फिर मिलेंगे, दैट वी शैल ऑल मीट अगेन, आई डोंट नो वेदर यू विल बी कुकिंग खिचड़ी, आई डोंट नो वेदर यू विल बी ड्रिंकिंग चाय, आई नो दिस वट एवर यू आर कुकिंग मिस्टर गेट्स इट विल बी गुड फॉर द एजेंडा ऑफ न्यूट्रिशन एंड जेंडर जस्टिस, सो ऑल आई कैन से एज मिनिस्टर विमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, हैप्पी कुकिंग मिस्टर गेट्स। सीधा प्रसारण आप देख रहे थे, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी पोषण उत्सव को संबोधित कर रही थीं, और अब हम अपनी खास प्रोग्राम राजनीति की शुरुआत कर लेते हैं। तो आज जैसा कि हमने बताया कि आज हम गुजरात के बारे में बात करने वाले हैं। गुजरात एक ऐसा राज्य जहां से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आते हैं, और ऐसा राज्य जहां से हर चुनाव में लगातार बीजेपी को बंपर जीत मिलती रही है। साथ ही गुजरात एक ऐसा राज्य है जिसके विकास मॉडल की चर्चा देश भर में होती है। 2014 और 2019 में बीजेपी ने क्लीन स्वीप करते हुए इस राज्य की सभी 26 सीटों पर जीत दर्ज कर ली थी। इतना ही नहीं, 2022 के विधानसभा चुनावों में बीजेपी ने 182 में से 156 सीटों पर जीत दर्ज कर फिर से इतिहास रच दिया था। यह राज्य में बीजेपी की लगातार 7वीं जीत थी, यानी कि राज्य में बीजेपी का स्ट्रांग होल्ड किस तरह से है यह आप आसानी से समझ सकते हैं। वहीं बीजेपी के इस मजबूत गढ़ में कांग्रेस अपने विधायकों का विश्वास खोने के साथ ही विधानसभा में नेता विपक्ष का पद भी खो चुकी है। गुजरात में लंबे इंतजार के बाद कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने लोकसभा चुनावों को साथ लड़ने का ऐलान तो कर दिया है। कांग्रेस 24 सीटों पर और आम आदमी पार्टी भरूच और भावनगर यानी कि 2 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ने वाली है। यहां यह बात गौर करने वाली है, आम आदमी पार्टी को बीते विधानसभा चुनाव में 13% वोट मिले थे। तो चर्चा के इस विशेष कार्यक्रम में हमारे साथ जुड़ रहे हैं हमारे साथ खास मेहमान भी, लेकिन सबसे पहले देखते हैं कि क्या है चुनावी हलचल गुजरात में। सबसे पहले जरा कुछ डेटा देख लेते हैं, कुछ आंकड़े देख लेते हैं। बात जनसंख्या की, 6.04 करोड़ कुल जनसंख्या, पुरुष 3.14 करोड़ और महिला 2.89 करोड़, लेकिन ये 2011 की जनगणना के अनुसार है क्योंकि उसके बाद फिर जनगणना के आंकड़े आए नहीं। साक्षरता दर देख लीजिए, राष्ट्रीय औसत है 72.98, गुजरात में ज्यादा है 78.03, पुरुष 85.75 और महिला 69.68। तो औसत देखिए कि अब राष्ट्रीय औसत से ज्यादा है गुजरात का। कुल मतदाता की बात कर लेते हैं, 4.94 करोड़, जिसमें से पुरुष 2.54 करोड़, महिला 2.39 करोड़ और थर्ड जेंडर 1,503 है। और ये जनवरी 2024 के जो चुनाव आयोग का वोटर लिस्ट है उसके मुताबिक है। इसमें अगर कोई संशोधन होता है, कुछ अंतिम आंकड़े आते हैं, तो फिर इसमें थोड़ी बढ़ोतरी हो सकती है। और मुख्य राजनीतिक दल, दो ही पार्टियों की बात ज़्यादा होती है, भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस, लेकिन अब जाकर जिस तरह से कि आम आदमी पार्टी ने वहां पर एंट्री मारी है, वोट प्रतिशत जैसे हम बता रहे थे कि विधानसभा चुनाव में 13% वोट उनका था, सूरत महानगर पालिका में महानगर निगम में आम आदमी पार्टी ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया हुआ है। तो आप एक तरह से कह सकते हैं कि तीसरी पार्टी के तौर पर आम आदमी पार्टी ने भी वहां पर अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है। अब हम जुड़ते हैं जरा अपने आज के खास मेहमानों से। हमारे साथ खास मेहमान जुड़े हुए हैं जपन पाठक जी, जो कि हमारे साथ गुजरात के अहमदाबाद से जुड़ रहे हैं, वरिष्ठ पत्रकार। बहुत बहुत स्वागत जपन जी। और साथ में हमारे साथ रोशन गौड़ जी भी जुड़े हुए हैं, वरिष्ठ पत्रकार। बहुत बहुत स्वागत रोशन जी आपका भी। मैं पहले जपन जी के पास से ही चलता हूँ। जपन जी, सबसे पहले तो यही बताइए कि ये जो गुजरात का आंकड़ा है जिसमें कि हम देखते हैं कि बीजेपी लगातार जो है वो बंपर जीत हासिल करती रही है, गुजरात वो मॉडल स्टेट है जिसको बीजेपी एक हाथ में लेकर चलती है हर जगह पर, और वो प्रदर्शन भी रहा है बीजेपी का, प्रयोगशाला कहा जाता है उनके लिए। ऐसे में इस बार जिस तरह से कांग्रेस पार्टी और आम आदमी पार्टी मिल करके साथ आ रही है, कुछ चुनौती दिखाई पड़ रही है बीजेपी के सामने, या फिर से लगता है कि वही 26 के 26? देखिए, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस एक दूसरे के वोट खाती रही और उस तरह से आम आदमी पार्टी को एक बड़ा प्रतिशत मिला। वो कांग्रेस में से ही, वो भाजपा का तो प्रतिशत बड़ा ही उनका,
लेकिन कांग्रेस में से एक पाई आम आदमी पार्टी ले गई, जो सूरत में आपने बताया कि म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के इलेक्शन में वही हुआ था। भाजपा की सीटें बढ़ी लेकिन जो कांग्रेस की सीटें थी वो आम आदमी पार्टी ने ले जेंद लगाई। तो अगर आप 2014 का देखें, 2014, क्योंकि नरेंद्र भाई के आने के बाद पूरी राजनीति चेंज है, तो हम अगले रेफरेंस 2009-2004 के लगाएंगे तो उसका अभी कोई रेलेवेंस नहीं है। पूरी राजनीति बदल के नरेंद्र भाई ने रख दी है, बल्कि उनके कार्यों ने रख दी है। तो अगर हम देखें 2014 में भाजपा ने यहाँ पे 60% वोट पाए थे लोकसभा इलेक्शन में, गुजरात में 26 सीटों का ये राज्य है। तो 2019 में और भी बढ़ गए 2%, तो ये 62% हो गए। और जब 2014 का लोकसभा इलेक्शन था तब हम कोई मान नहीं रहे थे, यानी जितने भी पॉलिटिकल पंडित है, तो ये गुजरात के इतिहास में कभी सारी सीटें एक पार्टी को नहीं मिली है। ठीक है, इंदिरा जी के निधन के बाद राजीव गांधी ने बहुत बड़ा आंकड़ा ले लिया, एक सहानुभूति का एक वेव। बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन तब भी गुजरात की सारी सीटें कांग्रेस ने नहीं जीती थी। ठीक है, तो 2014 से पहले जहां के पॉलिटिकल पंडित ये मानते नहीं थे कि 26 सीटें किसी को मिल सकती, 2019 में भी ये नहीं मानते थे, क्योंकि 2017 में विधानसभा में भाजपा को कम सीटें मिली थी। जी, मैं लौटता हूं जपन जी। इस बार तो सभी मानते हैं कि वातावरण सुधरा है और 26 फिर से आ रही है। ठीक है जपन जी, लौटता हूं। रोशन गौड़ से एक छोटी सी प्रतिक्रिया। रोशन जी, जिस तरह से हम देख रहे हैं कि ना ना हाँ हाँ करते करते आखिरकार कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने हाथ मिला लिया है, ठीक है, उसके तहत वहां दो सीटें मिल भी रहे हैं, लेकिन अहमद पटेल की सीट जो भड़ूच वाली सीट थी, जिन पर कि उनकी बेटी उनके बेटे लड़ना चाहते थे, अभी भी उनके बयान आ रहे हैं, क्या लगता है कि ये जो अभी बात जपन जी कह रहे थे कि उन्होंने अगर वोट काटा है तो कांग्रेस का ही थोड़ा सा वोट ले लिया है, ऐसे में लगता है कि इस तरह तमाम अंतर विरोधों के बीच कोई बहुत बड़ी चुनौती नहीं आने वाली है? देखिए, पूरे देश में जहां जहां भी आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ रही है वो कांग्रेस का ही वोट बैंक दे रही है। जो गुजरात की हम बात करें, पिछली बार कांग्रेस के 41% वोट थे और अभी 2022 में हमने देखा कि कांग्रेस का वोट गिरकर 27% हो गया और आम आदमी पार्टी ने चुनाव लड़ा तो उनका 12-13% हो गया। तो दोनों को कलर कर रहे थे लगभग 41% ही है। बिल्कुल, तो 41% तो उनका उतना ही है जो आम आदमी पार्टी उनसे ले गई। अगर वो दोनों मिलकर चुनाव लड़ते हैं तो 41 ही हुआ। बीजेपी का जो वोट परसेंटेज था पिछली बार हम देखते हैं 49% था, वो बढ़ के भी जो लोकसभा की बात करें तो 62% है। ठीक है, लेकिन विधानसभा में देखिए उनका विधानसभा उनका करीबन ये 52 से ऊपर है। जी जी जी, तो बीजेपी का तो वोट परसेंटेज बढ़ रहा है। बिल्कुल बिल्कुल, गुजरात की सबसे बड़ी बात है। ठीक है, कि गुजरात में लोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपना प्राइड। बिल्कुल, क्योंकि उनका गृह राज्य में आऊंगा। और ये जो वोट परसेंट की बात हम लोग कर रहे हैं ना रोशन जी, इस पर हम लोग आंकड़े के साथ और बात करेंगे। फिलहाल जरा सा देख लेते हैं कि गुजरात में लोकसभा सीटों की संख्या वगैरह कैसी है। हम सब जानते हैं कि गुजरात में 26 लोकसभा सीटें आती हैं, जिनमें से 20 सीटें सामान्य की हैं, 2 जो हैं अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं और 4 अनुसूचित जनजाति के लिए सुरक्षित हैं। अब जरा देखिए 2019 के नतीजे, बोल ही चुके हैं हम लोग, बात कर ही चुके हैं, 26-0, बिल्कुल एकदम नेल पर वहां पर कांग्रेस रही है। वोट शेयर देख लीजिए, बीजेपी बम्पर 63.07, कांग्रेस 32.55, अदस अन्य जो है 4.38। ये लोकसभा की बात हो रही है, जो 2019 के लोकसभा, ये 2019 के जो लोकसभा चुनाव के नतीजे थे उसके। आप जरा क्षेत्रवार देख लीजिए, इसमें भला बात ही क्या करनी, क्योंकि जो सब क्षेत्र है उसमें उन्हीं की जीत हुई है। मध्य गुजरात, उत्तर गुजरात, दक्षिण गुजरात, सौराष्ट्र, 10, 4, 5, 7, इस तरह से वहाँ सीटों का बंटवारा है 26 में से, और सारी की सारी जगहों पर जो बीजेपी है उसी की जीत हुई है, क्योंकि कांग्रेस कोई एक भी सीट वहाँ पर नहीं जीत पाई थी, कोई भी दूसरी पार्टी नहीं जीत पाई थी। हमारे साथ दोनों खास मेहमान जुड़े हैं, जपन पाठक जी और रोशन गौड़ जी। जपन जी का रुख करते हैं। जपन जी, अभी भी कल की खबर है कि वहां पर जो कांग्रेस के एक बड़े नेता हैं वो 10,500 कार्यकर्ता के साथ उन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर लिया है, ये अभी भी वहां पर चल रहा है? जी, मैं बड़े नेता आपको बता दूं कि ये सिर्फ कहने के लिए बड़े नेता नहीं है, ये वर्तमान कांग्रेस के राज्यसभा के मेंबर हैं, 5 बार सांसद रहे, सही बात, हाँ, जो अप्रैल में रिटायर्ड हो गए। हाँ। और वो यूनियन मिनिस्टर भी रह चुके हैं, आदिवासी विस्तार से आते हैं, खुद भी आदिवासी है, और ये 5 बार लोकसभा के भी सांसद रह चुके हैं। तो ये और उनका बेटा वहाँ की नगर पालिका में प्रमुख है, लोकल म्युनिसिपालिटी में, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर की।
और आप देखिए कि वो 10,000 कार्यकर्ताओं के साथ जुड़े, उसमें वडोदरा जिले के जो कार्यकारी प्रमुख है वो भी जुड़े, अल दाहोद के जो सिटी यूनिट के प्रेसिडेंट है कांग्रेस ने, उन्होंने इस्तीफा दिया है। और गौरतलब है जी कि राहुल गांधी की जो यात्रा आ रही है 7 मार्च को गुजरात में 4 दिन के लिए, तो वो दाहोद से ही प्रवेश उसका होने वाला है और पूरा ट्राइबल एरिया से होके वो यात्रा न सौराष्ट्र में जाने वाली है, न कच्छ में, न नॉर्थ गुजरात में, न अहमदाबाद। ये भी बड़ा एक अजीब संयोग है, जहाँ ये यात्रा जाने वाली होती है ना जिस राज्य में, वहीं से कुछ बुरी खबर कांग्रेस के लिए आ जाती है। अब देखिए आप कह रहे हैं गुजरात यात्रा जाने वाली है, उससे पहले ये बड़ी बुरी खबर आ रहा हूं आपके पास। रोशन गौड़ जी, ये मुझे जरा इसे समझाइए क्या हो रहा है, पश्चिम बंगाल से लेकर बिहार से लेकर उत्तर प्रदेश से लेकर गुजरात तक, सब जगह पर जहां भी ये भारत जोड़ो न्याय यात्रा पहुंचने वाली होती है उससे ठीक पहले इस तरह की खबरें आ जाती है। बिल्कुल आपने सही कहा, ऐसे ही पश्चिम बंगाल में हुआ, जब उन्होंने प्रवेश किया तो ममता बनर्जी ने साफ मना कर दिया कि हम उनको सपोर्ट नहीं करेंगे, तो उनको अपनी यात्रा अकेले ही उनको निकालनी पड़ी। और जब वो बिहार में आए तो बिहार में नीतीश कुमार एनडीए में शामिल हो गए, अभी क्योंकि गुजरात में तो कांग्रेस का कुछ बहुत कुछ उनके पास है नहीं, क्योंकि बड़े बड़े लीडर उनके जा ही चुके हैं। अभी जो बात हुई थी राज्यसभा मेंबर राठौर साहब की, तो राठौर साहब यहाँ एक जो है शक्ति थे वो भी अब आगे हैं। मैं लौटता हूं, मुझे इस समय थोड़ा माफी के साथ रोकना पड़ेगा क्योंकि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू इस समय कार्यक्रम को संबोधित कर रही हैं, सीधे चलते हैं। विश्वविद्यालय कुलपति प्रोफेसर सविता आचार्य, विशिष्ट अतिथिगण, जनप्रतिनिधिगण, विश्वविद्यालय समस्त अध्यापक अध्यापिका और कर्मचारी वृंद, श्रद्धेय छात्र छात्रीगण, पुरातन छात्र छात्रीगण, उपस्थित भद्रमंडली, समस्तको नमस्कार, जुहार, जय जगन्नाथ। सजन मंडली, आज उत्कल विश्वविद्यालय 350 समावर्तन उत्सव में जग दे मु बेस आनंदित। एठारे पहुंचला बेलु एही माटी रो बासना मते अभिभूत करुची एवं मते लागुची मु जेमती निज घर अगणा रे बसीची। ଓଡ଼ିଶାରେ ଗୋଟିଏ ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଉତ୍କଳ ଗୌରବ ମଧୁସୂଦନ ଦାସ ଏବଂ ଉତ୍କଳମଣି ପଣ୍ଡିତ ଗୋପବନ୍ଧୁ ଦାସ ପ୍ରାରମ୍ଭିକ ପ୍ରୟାସ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ। ତେବେ ଓଡ଼ିଶାର ତତ୍କାଳୀନ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ, ଯାହାକୁ ସେତେବେଳେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ବୋଲି କୁହାଯାଉଥିଲା, ମହାରାଜ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ଗଜପତି ନାରାୟଣ ଦେବ, ପଣ୍ଡିତ ନୀଳକଣ୍ଠ ଦାସ, ପଣ୍ଡିତ ଗୋଦାବରୀ ସୁମିଶ୍ର ପ୍ରମୁଖ ଶିକ୍ଷାପ୍ରେମୀ ଜନନେତାମାନଙ୍କର ଉଦ୍ୟମରେ 1943 ମସିହାରେ ଏହି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ହୋଇପାରିଥିଲା। ଆଜିର ଏହି ଶୁଭ ଅବସରରେ ସେହି ମନୀଷୀମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ମୁଁ ବିନମ୍ର ଶ୍ରଦ୍ଧାଞ୍ଜଳି ଜ୍ଞାପନ କରୁଛି। ପ୍ରତିଷ୍ଠା ଦିନରୁ ଏହି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଓଡ଼ିଶାର ପ୍ରକାରାନ୍ତରେ ଭାରତର ଶିକ୍ଷା କ୍ଷେତ୍ରରେ ଏହି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟ ନିଜସ୍ୱ ପରିଚୟ ସୃଷ୍ଟି କରିଛି। ଏହି ଖ୍ୟାତି ପଛରେ ଯେଉଁ ପ୍ରଜ୍ଞା ପୁରୁଷ ଓ ଦୂରଦ୍ରଷ୍ଟାମାନଙ୍କର ଅବଦାନ ରହିଛି ସେମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ସସମ୍ମାନେ ସ୍ମରଣ କରୁଛି ଏବଂ ନମନ କରୁଛି। ଏହି ଅବସରରେ ବିଭିନ୍ନ ଉପାଧିରେ ଭୂଷିତ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ଓ ଗବେଷକମାନଙ୍କୁ ତଥା ସ୍ୱର୍ଣ୍ଣପଦକ ଲାଭ କରିଥିବା ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନଙ୍କୁ ଶୁଭେଚ୍ଛା ଜଣାଉଛି। ସମ୍ମାନଜନକ ଉପାଧି ପ୍ରାପ୍ତ ବରିଷ୍ଠ ପ୍ରଶାସକ ତଥା ସୁଲେଖକ ଡକ୍ଟର ପ୍ରମୋଦ କୁମାର ମିଶ୍ର, ଏହି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର ପୁରାତନ ଛାତ୍ର ବିଶିଷ୍ଟ ପାଣିପାଗ ବିଜ୍ଞାନୀ ଡକ୍ଟର ମୃତ୍ୟୁଞ୍ଜୟ ମହାପାତ୍ର ଏବଂ ଶିଳ୍ପ ଜଗତର ଅନ୍ୟତମ ବରିଷ୍ଠ କାର୍ଯ୍ୟନିର୍ବାହୀ ଶ୍ରୀ ସତୀଶ ପାଇଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ମୁଁ ଅଭିନନ୍ଦନ ଜ୍ଞାପନ କରୁଛି। ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଗଣ, ଆଜି ଦିନଟି ତୁମ ଜୀବନର ଏକ ସ୍ମରଣୀୟ ଦିନ ହୋଇ ରହିବ। ତୁମେମାନେ ଆଜି ଡିଗ୍ରୀ ଲାଭ କରିଛ, ତୁମମାନଙ୍କର ଏହି ସଫଳତା ପଛରେ ତୁମ ନିଷ୍ଠା ଓ ପରିଶ୍ରମ ତ ନିଶ୍ଚୟ ରହିଛି, ତା ସହିତ ତୁମର ପିତାମାତା, ଅଭିଭାବକ ଓ ଅଧ୍ୟାପକ ଅଧ୍ୟାପିକାମାନଙ୍କର ମଧ୍ୟ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଅବଦାନ ରହିଛି। सीधा प्रसारण आप भुवनेश्वर से देख रहे थे। उत्कल विश्वविद्यालय की दीक्षांत समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू संबोधित कर रही थी। और जैसा कि हम बात कर रहे थे कि गुजरात में जो गुजरात की जो समीकरण है उस पर हम बात कर रहे थे, तो गुजरात में सबसे पहले देख लेते हैं कि विधानसभा चुनावों को लेकर क्या समीकरण है। गुजरात में 182 विधानसभा सीटें आती हैं, जिनमें से 142 सामान्य वर्ग की होती हैं, 13 जो है वो अनुसूचित जाति के लिए और 27 अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित होती हैं, सुरक्षित होती हैं। देखिए नतीजे जरा 2022 के कैसे रहे थे। 156 भारतीय जनता पार्टी, 17 विधानसभा का जो नेता प्रतिपक्ष होता है ना वो भी कांग्रेस को नहीं मिला था। आम आदमी पार्टी ने भी 5 सीटें जीती थी, समाजवादी पार्टी 1 और अदस अन्य 1।
तो ये चुनावी नतीजे रहे थे। ख़ास बात यह है कि आम आदमी पार्टी ने खाता खोला और आम आदमी पार्टी ने जो वोट, अब देखिए वोट शेयर भी देख लीजिए, बीजेपी 53.30, यानी यहाँ भी 50% से ऊपर ही है, कांग्रेस 27.71, आम आदमी पार्टी 13.10, समाजवादी पार्टी 0.30 और अन्य जो हैं 5.59। हमारे साथ रोशन गौर जी जुड़े हुए हैं खास चर्चा के लिए, हमारे खास मेहमान। रोशन जी, एक तो सबसे पहली बात, जो पिछली बार आप बात पूरी कर रहे थे वो ये कि क्यों ऐसा हो रहा है कि बार बार जहां पर ये भारत जोड़ो न्याय यात्रा जाती है वहीं से कोई बुरी खबर आ जाती है, और दूसरी बात ये कि जो हम विधानसभा में देख रहे हैं, विधानसभा में आम आदमी पार्टी ने 5 सीटें ली 13% वोट के साथ, ये पूरी तरह कांग्रेस की कीमत पर ही ली है आम आदमी पार्टी ने? बिल्कुल 100%, ये केवल और केवल कांग्रेस का वोट बैंक है। आप दिल्ली में देख लीजिए, दिल्ली में जो आम आदमी पार्टी की सरकार रही है वो 100% कांग्रेस का वोट बैंक है। आप पंजाब में चले जाइए, पूरी की पूरी कांग्रेस का जो जितना परसेंटेज है वो सब आम आदमी पार्टी को चला गया। और अभी जब आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच में जब गठबंधन हुआ तो कांग्रेस की बड़ी आलोचना हुई कि आप जो वो आपका वोट बैंक ले रहे हैं, आप उनको ऑफिशियली आप पार्टी शिफ्ट करा रहे हैं। अभी तो वोट बैंक शिफ्ट हो रहा था, आप पार्टी शिफ्ट हो रही। तो ये जो लॉन्ग टर्म की पॉलिटिक्स है कि क्या जो कांग्रेस मुक्त भारत की बात है, क्या ये उसी तरफ कांग्रेस जा रही है क्या? क्योंकि कांग्रेस का वोट जहां जाए वो आम आदमी पार्टी से लड़ रही है, वो कांग्रेस का वोट लेके जा रही है। अगर कांग्रेस ने उनके साथ गठबंधन कर दिया है तो मुझे ऐसा लगता है कि कांग्रेस ने शायद ये अपने पांव पर कुल्हाड़ी मार दी है, मुझे ऐसा लगता है। और अभी जो गुजरात की हम बात कर रहे हैं तो गुजरात में तो प्रधानमंत्री का जो वहाँ प्राइड है, क्योंकि मैं फिलहाल जब चुनाव में गया था दो बार से वो लगातार 26 के 26 सीटें जितने इस बार उन्होंने टारगेट रखा कि कुछ आईपीड मारनी है, इस बार भी 26 सीटें मिली है। वहाँ गुजरात के लोगों में प्रधानमंत्री मोदी हमारे प्राइड है, हमारे सम्मान है, उनको जो गौरव करते हैं वो अपने गौरव के लिए वो एक सीट भी कम नहीं कर सकते। उनका वोट परसेंटेज जो लगातार बढ़ रहा है और पिछली बार अभी विधानसभा चुनाव में एक बहुत ही एक मैं सवाल जपन पाठक जी से ले लेता हूं। जपन जी, बड़ी चर्चा है भड़ूच सीट की, क्योंकि वहां पर हम जानते हैं कि अहमद पटेल की वहां पर अच्छी खासी पकड़ है, लेकिन देखिए लोकसभा सीट वो नहीं पिछली दो बार से जीत पा रहे हैं, लेकिन उनके बेटे ने ये बात कही है कि देखिए जहां कहीं भी हमारी थोड़ी बहुत पकड़ है, जैसे भड़ूच जैसी सीट है, ये तो हम बिना मतलब का दूसरी पार्टी को थमा रहे हैं और हमसे पूछा भी नहीं गया कि हम इसे दे रहे हैं दूसरी पार्टी को। जी हाँ, यही देखिए, ऊपर ऊपर के नेता मिलके सीट तय कर ले लेकिन नीचे से वोट ट्रांसफर नहीं होते इजीली। और इस कांग्रेस में अभी वहां पे पूरा रमखान मचा हुआ है, मतलब गुजराती में ये शब्द है रमखान। हाँ, उसका हिंदी में क्या मतलब होता है वो भी बता दीजिएगा हमें। हिंदी में अब क्या बोलते हैं रमखान, मतलब घमासान, मतलब घमासान मचा हुआ है। और मैं आपको बताऊं कि ये आप आम आदमी पार्टी की एक डेढ़ियापाड़ा की एक सीट निकाल पाई भरूच में, बाकी सब सीटों में माइनस थी, कई सीटों में तो भरूच लोकसभा सीट की बात कर रहा हूं मैं। भरूच लोकसभा सीट के नीचे जो असेंबली सेगमेंट आते हैं, डेढ़ियापाड़ा के सिवा कुछ सेगमेंट में डिपोजिट गई है और जीत तो किसी भी सेगमेंट में नहीं पाई है। तो एक लोकसभा एरिया में कुछ 7 सेगमेंट होते हैं, 6-7 विधानसभा के, तो उसमें सिर्फ डेढ़ियापाड़ा में प्लस आम आदमी पार्टी हुई है, बाकी किसी में सब में भाजपा आगे है। तो ये भी कंफर्टेबल, पिछली बार भी ये 55% वोट बीजेपी के कैंडिडेट को मिले थे, 55% प्लस, उदय में भी ज्यादा थे। ठीक है, लेकिन ये जो उनकी वो ये जो शिकायत है ना, ये वाजिब कही जा सकती है कि भाई जहां हमारे कार्यकर्ता हैं, जहां हमारा संगठन है, वो सीट भी आप उनको थमा रहे हैं। फिलहाल शुक्रिया करना पड़ेगा, समय की कमी है। जपन जी बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए, और रोशन जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में हिस्सा लेने के लिए। तो राजनीति में आज हमने बात की गुजरात की, कल फिर इसी तरह से एक और राज्य की बात करेंगे कि वहां के चुनावी समीकरण क्या है। फिलहाल पूरी टीम को दीजिए अनुमति, लेकिन डीडी न्यूज पर खबरों और कार्यक्रमों का सिलसिला लगातार जारी। नमस्कार।